जी दोस्तों, इस वीडियो को बनाने के लिए हमारे साथ स्पॉन्सर किया है माजा स्टूडियो ने। अपने शादी ब्याह और दीगर इवेंट के लिए आप हमारी खिदमत हासिल कर सकते हैं। नीचे आपको नंबर स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, माजा स्टूडियो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेले लोग, माजिद अली बैक इन एक्शन और सर्दी में लेके आ गया है नया गर्मा गर्म प्रैंक। और आज का हमारा प्रैंक है जी दोस्तों, आज का प्रैंक यही है, हम छींक मारेंगे और ब्लास्ट हो जाएगा। वीडियो एंड तक देखिएगा, बड़ी मेहनत की है सब ने। बहुत शुक्रिया पाकिस्तान। उठ जा, नहीं मैं पहुंच जाऊंगा उधर, रस्ते में आती ही इधर। पागल ने हाथ कर देना। हमारे नाम का है। हाथ कर दे जल्दी। नो कैमरा लाया यार, उठ जो। अंकल एक मिनट ठहरो। नो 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 नो, उन्हें देखा भी नहीं हूँ, उन्हें देखा भी नहीं हूँ। यही अब ओ बस कार ओवर एक्टर ओ बड़े उधर हाथ ला कैमरा लाया हुआ। जी दोस्तों, कैसी लगी आपको वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी उसे लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट्स कर दें। और नए देखने वाले प्लीज़ बेल का आइकॉन दबा दें। और जो इतने लोगों ने अब तक हमें प्यार दिया, आपकी मोहब्बतों का, प्यार का बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। कानूनी है समान रखदा, लो राइडर ते सोनी मुठियार रखदा, मुंडा देसी नहीं हो फार्मी, मुंडा फेल गुड हो गया।